अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, सर्दी की आमद आमद है और सर्दी के आते ही खांसी, रेशा और बलगम ये ऐसी बीमारियां हैं जो तकरीबन हर उम्र के फ़र्द को लग जाती हैं और तकरीबन हर उम्र के फ़र्द पर ही इसका असर ज़ायल होना शुरू हो जाता है। वीवर, ज़मीन को इंसान की माँ कहा जाता है क्योंकि इंसान का जिस्म ज़मीन की मिट्टी से पैदा हुआ और इस जिस्म को लगने वाली बीमारियों के लिए शिफा भी अल्लाह ने ज़मीन के अंदर ही महफूज कर रखी है, जिसकी जस्तजू की तलाश में गौर व फिक्र करने वाले अज़ल से जस्तजू में हैं और अपनी तहकीक से इंसानियत को फ़ायदा पहुँचाते हैं। खांसी मौसम गर्मा और सरमा का एक आम मर्ज़ है जो बच्चों, बूढ़ों और तकरीबन हर उम्र के फ़र्द को मुतासिर करता है। खांसी की सूरत में सांस का तंग होना, ख़ास तौर पर रात को सोते वक्त और सुबह सवेरे, और खांसी के साथ बलगम का खारिज होना एक तकलीफ़ दे अमल है और अगर खांसी का बर वक्त इलाज ना किया जाए तो ये फेफड़ों को कमज़ोर कर देती है और फेफड़ों में ज़ख़म पैदा करती है, जिससे कोई बड़ी बीमारी लाहिक होने का खदशा बढ़ता है। तो वीवर्स, आज की वीडियो में हम आपको खांसी, रेशा और बलगम से मुकम्मल तौर पर निजात के लिए एक ऐसा जादुई नुस्खा बताएंगे कि जिसको आप अपने नाश्ते के टेबल पर रख कर अगर डेली का इस्तेमाल करें तो आपके जिस्म से खांसी, रेशा और बलगम की निजात हमेशा के लिए मुमकिन हो जाएगी। तो चलिए वीवर्स, आज का नुस्खा शुरू करते हैं। इस नुस्खे के लिए जो हमें पहली चीज़ चाहिए वो है दारचीनी। अब दारचीनी को अगर आप पीस लें तो उसकी पीसी हुई हालत कुछ इस तरह की होगी। फिर उसके बाद हमें दूसरी चीज़ जो चाहिए वो है शहद। अगर जंगली और खालिश शहद हो तो वो और भी आजमूदा होगा इस नुस्खे के लिए। अब हमने एक चम्मच दारचीनी लेकर इस तरह से आपने चम्मच में दारचीनी भर लेनी है और फिर उसमें शहद में अच्छी तरह मिला लेनी है। अब इसको इस तरह अच्छी तरह मिलाते जाएं। शहद में थोड़ा सा मिक्स करना मुश्किल है, लेकिन इसको आप अच्छी तरीके से अगर मिलाएंगे तो ये तकरीबन हल हो जाएगा उसमें। इसको आपने अच्छी तरह ऐसे हिलाते रहना है, वक्तन फ़वक्तन हिलाते रहना है ताकि ये इसमें अच्छी तरह जज्ब हो जाए। इस पूरे अमल में तकरीबन आपको एक हफ़्ते का अरसा भी लग सकता है। जी हाँ फ्रेंड्स, एक हफ़्ते तक आपने इसको वक्तन फ़वक्तन इस तरह हिलाते रहना है, यानी किसी एक जगह पर रख दें या ख़ास तौर पर किचन पर रख दें और जब किचन में कोई भी काम करने आए तो सबसे पहले उसको इस तरह हिला दें। वीवर्स, ये ऐसा जादुई नुस्खा है कि इसके इस्तेमाल से तकरीबन खांसी, रेशा और बलगम तकरीबन जड़ से ख़त्म हो जाती है। और ये वीवर्स, ये नुस्खा छोटे बच्चों और बड़ों और बूढ़ों तकरीबन सब के लिए है। छोटे बच्चों को तकरीबन हाथ की इस उंगली जितना तकरीबन आपने रोज़ देना है, जितना आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, और बड़े बच्चों को, बड़े बच्चे या बड़े मतलब बंदे जो हैं बालिग अफराद, उनके लिए तकरीबन रोज़ एक चम्मच दारचीनी और ये जो शहद का हम मिक्स पाउडर मिला रहे हैं, इसका जो मिक्स नुस्खा होगा उसको एक चम्मच लेना है। वीवर्स, ये आपका नुस्खा तैयार हो गया है। देखिए, अब आप इस नुस्खे को अपने ही बच्चों पर ट्राई करके आपको दिखाएंगे। ये देखें, ये बच्चे शौक़ से खाते भी हैं और इनका खाने का एक फ़ायदा कि बच्चों में किसी किस्म की कोई भी रेशा, बलगम, इस तरह की कोई भी बीमारी नहीं बनती और ये बच्चे शौक़ से खा भी लेते हैं। बच्चों के साथ बड़ों की भी पसंदीदा ग़िज़ा बन सकती। व्यूअर्स, ये नुस्खा आपने एक हफ़्ता लगातार नाश्ते के बाद इस्तेमाल करना है, यानी एक हफ़्ता लगातार नाश्ते के बाद एक चम्मच बड़ों ने और तकरीबन आधी चम्मच बच्चों को देनी है। एक हफ़्ते में ही आपको इसका रिज़ल्ट शो हो जाएगा। लेकिन अगर फिर भी आपको खांसी, रेशा या बलगम ठीक नहीं होता या थोड़ी मिकदार में रह गया है तो 15 दिन बाद आप दोबारा इसी तरतीब के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। वीवर्स, ये नुस्खा हमारे घर का नुस्खा है और माशाल्लाह इस नुस्खे का जब से इस्तेमाल हो रहा है हमारे घर के तमाम अफराद में खांसी, रेशा और बलगम इस किस्म की कोई भी बीमारी नहीं है। शहद में अल्लाह पाक ने कुदरती तौर पर बहुत सी बीमारियों का इलाज रखा है और बहुत सी बीमारियों के लिए शिफा रखी है। दारचीनी भी इस अमल के लिए एक जादुई टॉनिक साबित हुआ है। दारचीनी के इस्तेमाल से खांसी, रेशा और बलगम के अलावा भी बहुत सी बीमारियों का हल हो जाता है। इसलिए भी डॉक्टर हजरात और हकीम हजरात दारचीनी का खाने में और इस तरह की चीज़ों में इस्तेमाल यकीनी बनाते हैं ताकि ना सिर्फ मतलूबा मर्ज़ का इलाज हो बल्कि उसके अलावा भी मरीज़ की सेहत अच्छी रहे। व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आपको आज की हमारी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी।
और यकीनन आप भी इस नुस्खे को मुकम्मल तौर पर सीख कर न सिर्फ खुद खाएंगे बल्कि दूसरे लोगों को भी इस नुस्खे के बारे में बताएंगे, यानी हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। तो व्यूअर्स, आप अगर हमारी वीडियो नहीं देख रहे हैं और हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, और अगर आप हमें फ़ेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारा फ़ेसबुक पेज ज़रूर लाइक कर दें, और मज़ीद ऐसे हेल्थी कंटेंट के लिए यूट्यूब पेज भी सब्सक्राइब कर लें और हमारा फेसबुक पेज भी लाइक कर दें। और अगर आप भी इस तरह के किसी भी नुस्खे के बारे में जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके आप उस नुस्खे के बारे में बता सकते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो हम उस नुस्खे के बारे में बता देंगे। व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आपको आज की हमारी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो के एंड में कमेंट करके वीडियो के बारे में ज़रूर बताएं, और चैनल का तो मैंने आपको बता ही दिया है, चैनल को सब्सक्राइब करना आपने बिल्कुल भी नहीं भूलना, और फेसबुक पेज भी लाइक कर देना है। व्यूअर्स, वीडियो कंप्लीट देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।